जब कोई आदमी फौत हो जाता है या औरत फौत हो जाती है उसके मरने के बाद माल के हवाले से तीन चार चीजें काबिल गौर है पहली बात तो होता है एल के साथ तजह तकफीन का इंतजाम किया जाए वो अगर पीछे बच्चे छोटे हैं अगर उनके पास अपना माल नहीं है औलाद के पास तो उस मैयत का जो छोड़ा हुआ माल है उसके अंदर से भी तजह तकफीन के अखराज लिए जा सकते हैं उसके बाद अगर मैयत के जिन्हें कोई कर्ज हो मकरूज है अगर वो किसी का तो उसके हिस्सों को बोर्सा में तकसीम करने से पहले जरूरी है कि उसके जिम्मे जो कर्ज है वो मकरूजों का कर्ज अदा कर दिया जाए इसलिए कि बड़े से बड़ा नेक आदमी भी हो उसकी भी अल्लाह ताला तख्शिश मफरत अपनी जगह पर है लेकिन अगर कर्ज किसी के जिम्मे छोड़ आया है तो वो उसके नामा यवा में लिखा रहेगा उसकी गिर अपनी जगह पर है इवन शहीद जिसकी बख्शिश और वत में कोई शक नहीं है उसके लिए अल्लाह ने बशारते नहीं है कर्ज के मामले में उसके ऊपर भी पकड़ है अगर वो छोड़ आए और कई मरतबा ऐसा हुआ कि लोगों के जनाजे आए तो सरकार दो आलम उम्मत की तालीम के लिए पूछा करते थे कि इसके जिम्मे किसी का कर्जा तो नहीं है अगर कहते थे तो नहीं है तो सरकार खुद नमाज जनाजा पढ़ा दिया करते थे और कोई एक ऐसी मैयत भी लाई गई पूछा कि किसी इसके जिम्मे किसी का कर्जा तो नहीं है तो किसी ने कहा जी हां इसके लिए मैं करता है तो सरकार ने फरमाया फिर तुम अपने भाई का जनाजा पढ़ लो हजूर ने जनाजा पढ़ाने पर इनकार किया तब लोगों को पता चले कि ये जो कर्ज है किसी की आपने लिया हुआ है उस कर्ज की अदायगी की जिम्मेदारी बहुत बड़ी जिम्मेदारी फिर उन लोगों में से किसी ने कहा खाली हादसे रफी तरह सुबह कर्ज की जिम्मेदारी मैं लेता हूं आप मेहरबानी फरमाएं इसका जनाजा पढ़ा मैं जिम्मेदारी लेता हूं कर्ज मैं दूंगा इसका सरकार है इसका जुड़ना